जब परिंदे बूढ़े हो जाते हैं, दूर तक उड़ने और अपनी रफ्तार खो जाते हैं, जब ये अपनी खुराक का इंतजाम करने के काबिल नहीं रहते, तो नौजवान परिंदे उनकी ये जिम्मेदारी अपने सर लेते हैं और उनके खाने का इंतजाम करते हैं। ये हमारी तरह उन्हें बोझ नहीं समझते, उन्हें छोड़कर नहीं जाते या उनके लिए ओल्ड एज होम तलाश नहीं करते। ये परिंदे हैं जो न कभी स्कूल जाते हैं, न अखलाकियात की तालीम लेते हैं और न ही अशरफुल मखलूकात का दावा करते हैं। ये परिंदे हैं, ये परिंदे हैं।